अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी आप अपनी बाइक को कहीं से चलाकर आते हैं तो उसके इंजन में से एक इरिटेटिंग सी टिक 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 करके नॉइज़ आती है। तो ये नॉइज़ किसी खराबी को दर्शाती है या इसका आना एक नॉर्मल सी बात है। बाइक की इंजन में जब पेट्रोल जलता है तो इस पेट्रोल के जलने से इंजन में बहुत सारी हार्मफुल गैसेस निकलती हैं, जिनमें से एक है कार्बन मोनोऑक्साइड। और इस कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए कंपनी बाइक्स में कैटालिटिक कन्वर्टर लगाती है। इस कैटालिटिक कन्वर्टर में प्लेटिनियम, टाइटेनियम जैसे मेटल्स होते हैं और भी मेटल्स होते हैं। तो जब इंजन चल रहा होता है तो एग्जॉस्ट गैसेस बहुत ज़्यादा हीटेड हो जाती हैं और हीटेड होने के बाद ये कैटालिटिक कन्वर्टर के थ्रू बाहर निकलती हैं, जिससे कैटालिटिक कन्वर्टर एक्सटेंड हो जाता है। और जब हम बाइक को बंद करते हैं तो ये वापस से अपनी शेप ले लेता है, जिसके कारण ये टिक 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 की नॉइज़ आती है। तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल